दोस्तों BLDC सीलिंग फैन के अंदर होने वाली प्रॉब्लम के बारे में मैंने पिछली वीडियो में बात की थी। तो दिमाग में ख्याल आया कि चलो आगे इस वीडियो के अंदर रेगुलर सीलिंग फैन के अंदर होने वाली प्रॉब्लम के बारे में बात कर लो। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में रेगुलर फैन के अंदर कुछ छोटी-छोटी प्रॉब्लम आती है, जो कि आप घर बैठे सॉल्व कर सकते हैं। तो उनके बारे में मैं बात करूँगा। दोस्तों 3 से 4 ऐसी प्रॉब्लम बताऊँगा जो हर घर के अंदर आती है और हर घर के अंदर वो सीलिंग फैन के अंदर ये प्रॉब्लम आपको फेस करनी पड़ती है। स्पीड का स्लो होना, फैन का आवाज़ ज़्यादा आना या फिर रेगुलेटर का प्रॉब्लम है। तो इन सभी चीज़ों के बारे में बात करूँगा मैं। तो दोस्तों रेगुलर सीलिंग फैन के अंदर अभी के टाइम में बहुत ही बड़ी प्रॉब्लम आ रही है, जो कि है रेगुलेटर की। जब से फैन की स्पीड 400 आरपीएम कंपनी ने कर दी है, तब से ये फैन के अंदर प्रॉब्लम आ रही है। प्रॉब्लम ये है कि आप जब भी रेगुलेटर की स्पीड को 5 के ऊपर करेंगे तो पंखा फास्ट फुल स्पीड में घूमेगा, और जब भी आपने रेगुलेटर की स्पीड को 4 पे किया तो ऐसा लगेगा कि पंखा 1 की स्पीड पर घूम रहा है। तो ये जो प्रॉब्लम है वो रेगुलेटर की वजह से आ रही है। बहुत सारे लोगों को ये लगता है कि फ़ैन के अंदर प्रॉब्लम है, फ़ैन ख़राब हो गया है। तो दोस्तों ऐसी बात नहीं है। ख़राब जो है वो रेगुलेटर है। रेगुलेटर को चेंज करने के बाद में फ़ैन की स्पीड ऑटोमेटिक ठीक हो जाएगी, लेकिन वो भी आपका 6 या 8 महीने तक ही चलेगा। उसके बाद में रेगुलेटर जो है वो वापस से ख़राब हो जाएगा। तो ये प्रॉब्लम सभी फ़ैन के अंदर आ रही है। दोस्तों आपके घर के अंदर आप भी अगर ऐसी सेम प्रॉब्लम रेट कर पा रहे हैं, तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएँ। दोस्तों आप लोगों को ये तो मालूम ही है कि फ़ैन का काम होता है फ़ास्ट घूमना, अपनी फुल स्पीड के साथ में घूमना। स्पीड को स्लो या फास्ट करना रेगुलेटर का काम होता है। अगर रेगुलेटर 5 की स्पीड पर फास्ट घूम रहा है और 4 की स्पीड पे कम कर रहा है पंखे को, तो फॉल्ट रेगुलेटर का है, ना कि सीलिंग फैन का। तो इस बात का आपको ध्यान रखना है। दूसरा जो अपना प्रॉब्लम है वो अगर फैन की स्पीड आपकी स्लो हो गई है, पहले आपका सीलिंग फैन फास्ट घूम रहा था लेकिन अभी उसकी स्पीड स्लो हो गई है, तो आपको सीलिंग फैन के ऊपर लगी हुई एक डब्बी जिसको कैपेसिटर बोलते हैं, उसको आपको चेंज करना है। 2.5 का ही कैपेसिटर लगा है, इस बात का आपको ध्यान रखना है। वो कैपेसिटर चेंज करने के बाद में फैन की जो स्पीड है वो ऑटोमेटिक फास्ट हो जाएगी। अगर कभी-कभी सीलिंग फैन की ब्लेड के अंदर से कट-कट की आवाज़ आती है, तो आपको सीलिंग फैन को बंद करके उसकी जो ब्लेड के ऊपर जो स्क्रू लगे हुए रहते हैं या फिर डिज़ाइन के ऊपर जो स्क्रू है उनको आपको टाइट कर देना है। तो आपका ये प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो जाएगा। तीसरा जो हमारा प्रॉब्लम है, फ़ैन की बॉडी में से आवाज़ आ रही है। जब सीलिंग फ़ैन आपको चालू करते हैं तो फ़ैन के अंदर से आवाज़ आता है, तो आपको सीलिंग फ़ैन को नीचे उतार कर रिपेयरिंग वाले के यहाँ पर देना है और बेयरिंग को चेंज करवाना है। बेयरिंग को चेंज करवाने के बाद में सीलिंग फ़ैन ओके हो जाएगा। सीलिंग फ़ैन के अंदर 2 बेयरिंग आते हैं, ऊपर और नीचे, तो इसमें से आपको कोई भी एक बेयरिंग या फिर दोनों बेयरिंग को चेंज करवाना है। बेयरिंग का खर्चा 200 से 300 रुपए का आता है। अगर आपका सीलिंग फैन फुल स्पीड में फास्ट घूम रहा है लेकिन नीचे हवा नहीं, बिल्कुल भी नहीं दे रहा है, तो इसमें 2 प्रॉब्लम हो सकते हैं। या तो सीलिंग फैन का जो ब्लेड है वो बेंड हो गया है। दूसरा जो प्रॉब्लम है वो सीलिंग फैन की बॉडी और ऊपर की छत, इसके बीच में कम से कम 12 इंच का गैप होना चाहिए। वो अगर गैप कम है तो फैन सिर्फ आवाज़ करेगा, हवा नहीं देगा। तो इस गैप को आपको बढ़ाना है। वो बढ़ाने के बाद में फैन का आवाज़ कम हो जाएगा, हवा बढ़ जाएगा। तो दोस्तों ये सभी प्रॉब्लम आपको अगर फेस कर रहे हैं तो मैंने सॉल्यूशन बताए हैं आपको। इन सॉल्यूशन को आप ट्राई करें तो ज़रूर आपके सीलिंग फैन का प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। तो दोस्तों ये थे रेगुलर सीलिंग फैन के अंदर आने वाली प्रॉब्लम और उसके सॉल्यूशन। वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर रखिए, बेल आइकन को भी दबा दें ताकि आपको आगे भी ऐसी न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे।